Good evening. I am Anil Agarwal, former Chief Manager, Punjab National Bank. In last 2 days, I got lot of love from all of you. The many subscribers said, "Sir, don't be sad. We want your smiling face again." So for your sake, I am smiling again. Now, one of the demand of all the subscribers is, "Sir, how we should fill the preferences for bank for IBPS PO exam?" So in this video, we will discuss that aspect. Now, these preferences will vary from candidate to candidate, but I will lay some broad areas that you can consider. First thing is, you should prefer larger bank as your first option. Say Punjab National Bank, Canara Bank, Bank of India, even Bank of Baroda should be preferred over other banks. Now, if you hail from southern part of the country, your option should be preferably south-based banks like Canara, Syndicate, IOB, Indian Bank, Andhra Bank, etc. Because they have large presence in southern part of the country, although they are All India Bank. Similarly, north-based candidate can opt for PNB, Oriental Bank, Punjab and Sindh Bank, and so on. The west side candidate can opt for Bank of Baroda, Bank of India, Union Bank, in that order. And eastern part of the people can give preference to UCO Bank, United Bank, Allahabad Bank. The logic behind that is, these banks have large presence of branches in those areas from where you hail. So during your career, you may get the chance to work in those branches. But since PO posting is All India, despite your getting bank of your choice, you may have to work in outstations also, but the probability increases. Second, why larger bank should be given as first preference? Because if merger happens, because there are lot of talk that mergers may be expedited, and if this merger happens, naturally the bigger names will remain as it is and the smaller banks may be merged into those banks. So that will have an added advantage because your joinings will be after 1st April 2020. So from that angle, the larger banks, if you give the first option. And one of the subscribers asked, "Sir, Bank of Baroda has not given any vacancy. Should we fill Bank of Baroda as option?" Because you are not sure whether they will be coming out with vacancy or not through IBPS. But my answer is, you should fill. This happened last year also. PNB has not given the vacancies in notification, subsequently added the vacancies. The candidate those gave PNB as their first option, despite their rank was lower in merit, they got Punjab National Bank. So whatever is your preference, that should be given in that, irrespective whether that bank has announced the vacancies or not in this notification. Because in every advertisement, they use the word indicative. Indicative means these are not final. From here, vacancies can increase or decrease. And the way this time vacancies are not declared by 8 banks, there can be sea change in vacancies. And there may be surprises also. The banks, those have not disclosed the vacancies, they may come out with less number of vacancies also and very large number of vacancies also. Nobody knows. It is just a hidden information. And that's why I was sad on that day, that although banks are short of staff, why vacancies have not come? You go to any bank and meet staff,
they will tell there is an acute shortage of staff in that bank. So all the best. So your preferences should be bigger bank. The banks, those are having headquarters in your areas, that can be another criteria, and so on. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. पिछले दो दिनों से काफ़ी सब्सक्राइबर ने कहा, सर आप उदास हो, अच्छा नहीं लगता, आप स्माइल से ही अपनी वीडियो शुरू करें, हमें आपसे एनर्जी मिलती है. तो जो कुछ भी सेटबैक आए लास्ट टू डेज में, उनको भुलाते हुए अब हम जर्नी स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ये पीक सीज़न है जिसके अंदर लोगों का कैरियर बनना है और हमें हिम्मत से आगे बढ़ना है. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हमें प्रेफरेंसेस कैसे भरनी चाहिए. आईबीपीएस पीओ का नोटिफिकेशन आ गया, कुछ बैंकों ने वैकेंसीज डिक्लेयर की हैं, कुछ ने छुपा ली हैं और कुछ ने जीरो भी बता दिए हैं. अब जब तक ये फाइनल सिलेक्शन होगी, दिस विल अंडरगो चेंज, इसमें बहुत परिवर्तन हो जाएंगे. जब रिजल्ट आएगा तो सरप्राइजिंग होगा कि किस बैंक की कितनी वैकेंसीज हैं, क्योंकि ये नहीं पता. बहुत ही एक शब्द इस्तेमाल होता है, इंडिकेटिव वैकेंसीज, मीन्स वैकेंसीज यहाँ से बढ़ भी सकती हैं, घट भी सकती हैं. जिन बैंकों ने अभी डिक्लेयर नहीं की, उनमें अच्छी वैकेंसी भी हो सकती हैं, कम वैकेंसी भी हो सकती है. तो आपको क्या करना चाहिए प्रेफरेंस बढ़ते, क्या जीरो देखकर हमें उस बैंक को छोड़ देना चाहिए? मेरी राय है नहीं. आपका क्राइटेरिया ये होना चाहिए, बड़े बैंकों को आपको सबसे ऊपर ऑप्शन देनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी संभावनाएं मर्जर्स हो जाएं. तो मर्जर में बड़े नाम बचेंगे, तो यदि आपने वही मांगे हैं और आप उसके अंदर जाते हैं तो आपको अच्छा रहेगा. तो यदि आप मान लीजिए साउदर्न पार्ट ऑफ द कंट्री को बिलोंग करते हैं, दक्षिण भारत के निवासी हैं, तो मेरे हिसाब से आपको केनरा बैंक, सिंडिकेट बैंक, इंडियन ओवरसीज बैंक, इंडियन बैंक, आंध्रा बैंक, इसको ऊपर ऑप्शंस में देना चाहिए. यदि आप नॉर्थ इंडिया को बिलोंग करते हैं तो आपकी ऑप्शंस पीएनबी, ओरिएंटल बैंक, पंजाब सिंध ऊपर हो सकती हैं. आप ईस्टर्न पार्ट को बिलोंग करते हैं तो यूको बैंक, यूनाइटेड बैंक, अलाहाबाद बैंक आपकी ऑप्शंस ऊपर हो सकती हैं. और यदि आप अब हमारा रह गया वेस्टर्न पार्ट, तो यहाँ पर आप बैंक ऑफ बड़ौदा, बैंक ऑफ इंडिया, यूनियन बैंक, इनको ऊपर ऑप्शन दे सकते हैं और उसके बाद अपनी मर्जी से नीचे की ऑप्शन दे सकते हैं. इसके पीछे लॉजिक ये है कि जिस एरिया के आप निवासी हैं, तो जो जहाँ के बेस्ड बैंक्स हैं उनकी जो कंसंट्रेशन ऑफ ब्रांचेज है वो वहाँ ज़्यादा है. मान लीजिए पंजाब नेशनल बैंक अगर हम देखेंगे तो उसकी कंसंट्रेशन ऑफ ब्रांचेज नॉर्दर्न इंडिया में ज़्यादा है, जबकि है ऑल इंडिया स्ट्रक्चर ही. इसी तरह साउदर्न बेस्ड बैंक्स की साउदर्न इंडिया में ज़्यादा, तो उससे क्या होता है, आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ पोस्टिंग ड्यूरिंग लाइफ टाइम इन योर एरियाज इंप्रूव हो जाता है. इसका यह मतलब नहीं है कि आपको अपने इलाके में ही पोस्टिंग मिलेगी, पोस्टिंग कहीं भी मिल सकती है, पर संभावना बढ़ जाती है. दूसरा क्वेश्चन ये है कि जिन बैंकों ने जीरो वैकेंसी दिखाई हैं या कम वैकेंसी दिखाई हैं, उनको क्या हम ऑर्डर में नीचे रखें? मेरे हिसाब से ऐसा नहीं करना चाहिए. आप अपनी जो च्वाइस है उसके हिसाब से प्रेफरेंस भरिए, वैकेंसी कुछ भी है, क्योंकि वैकेंसीज जब तक फाइनल सिलेक्शन होगी इसमें चेंजेस आएंगी, क्योंकि जो वैकेंसीज हैं ये गले से उतरने वाली वैकेंसीज नहीं है. जितना स्टाफ की शॉर्टेज है बैंकिंग इंडस्ट्री में, उसके हिसाब से ये वैकेंसीज किसी भी हालत से मतलब समझ नहीं आ रही है. तो हो सकता है जब तक फाइनल रिजल्ट आए इनके अंदर परिवर्तन आ जाए, मतलब संभावना की बात कर रहा हूँ मैं, ज़रूरी नहीं हो जाए, क्योंकि कुछ भी हो सकता है. पर फिर भी जो बैंक आप चाहते हैं उसको ज़रूर ऊपर ऑप्शन में रखिए. अब देखिए लास्ट ईयर पीएनबी ने जीरो वैकेंसी दिखाई नोटिफिकेशन में, लास्ट में 900 से ज़्यादा लोग ले लिए. अब जिन लोगों ने चाहे बाय मिस्टेक ही पीएनबी को फर्स्ट ऑप्शन दिया था, उनको वो बैंक मिल गया. तो कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि एनआर एक ऐसा शब्द है, इसके अंदर कितना भेद छुपा हुआ है किसी को नहीं पता. जो जीरो कह रहा है वो कल को 800 वैकेंसी पे पहुंच जाए, 200 पे पहुंच जाए, ये भी नहीं पता है. अगर पिछले सालों के आप उठा लीजिए रिजल्ट, जो वैकेंसी अनडिक्लेयर की और जो फाइनल रिजल्ट में आई उसमें बड़ी उथल पुथल है. तो
इसको ध्यान में रख के आप ऑप्ट करिए। कुछ लोग कह रहे हैं कि कहाँ ज़्यादा फैसिलिटीज़ हैं, कहाँ कम फैसिलिटी है। मेरा ख्याल ऐसे चार्ट बनाना संभव नहीं है, अगर मर्जर हो जाएंगे तो फैसिलिटीज़ तो सेम ही हो जाएंगी, तो इसको ज़्यादा लॉजिक में आप मत रख जाइए। थैंक यू वेरी मच।